चला गया। तो वहाँ जा, वहाँ जाकर पड़ा है। ले दवाई से ले सही हो जाएगा। फिर साला ये कान चला गया। उस पर जाए, नीचे उतरो, एक बार कहा कि नीचे उतरो, फिर से साला गायब हो गया। वहाँ चला गया, वहाँ पड़ा। ले दवाई पी ले, ठीक हो जाएगा। बस साला मैं दवाई नहीं पिलाऊंगी, घर में जाए खाती।